फ्रांस की राजधानी पेरिस में जितनी ज्यादा जनसंख्या इंसानों की नहीं है, उससे कई ज्यादा जनसंख्या कुत्तों की है। और यहाँ के लोग खुलेआम कुत्तों को लेकर मेट्रो में घूमते हैं और इस पर कोई रोक टोक भी नहीं है। न्यूजीलैंड एकमात्र ऐसा देश है जहाँ पर लोगों की जनसंख्या से ज्यादा भेड़ों की जनसंख्या है और यहाँ पे प्रति इंसान के लिए 6 भेड़े हैं। गाइस, क्या आपने कभी ये नोटिस किया है कि मेढक जब भी किसी कीड़े को निगलता है तो उसकी आंखें बंद हो जाती है। गाइस, क्या आप ये बात जानते हो कि डॉल्फिन मछली 5 से 8 मिनट तक अपनी सांसें पानी में रोक सकती है और साथ ही साथ वो एक आंख खोलकर सो भी सकती है। ऑस्ट्रिच एकमात्र ऐसा पक्षी है जो जमीन पर सबसे तेज दौड़ता है और इसकी रफ्तार 60 से 70 प्रति घंटे होती है और इसकी आंखें इसके दिमाग से ज्यादा बड़ी होती है। अगर आपको इस वीडियो से कुछ भी नया सीखने को मिला है तो इस वीडियो पर एक लाइक ठोकना और ऐसे ही अमेजिंग वीडियोस देखते रहने के लिए शेयर, सब्सक्राइब, लाइक। मिलते हैं अगली वीडियो में।